भाई हमने आगे आज होली के दूसरे दिन ही एफजेड सर्विस किया। इस पर हमने पेंट मारा जेड ब्लैक। ये देखिए एफजेड कैसे चमक गई। अगर किसी भाई को भी पेंट लगवानी होता है, जैसे इंजन चमकाना होता है, तो गंगा ऑटो सर्विस पे संपर्क करें। ये है, ये एफजेड बाइक है। देखो कितनी चमक रही, लाइट मार रही है इंजन तक, व्हील तक चमक रही है। किसी भाई को भी इंजन में पेंट करवानी हो तो गंगा ऑटो सर्विस करें, संपर्क करें। ये लाइट भी लगवाना चाहे तो ये खतरनाक लाइट, ये देखो ब्लिंक करते हुए निकल गई। ये लाइट दूसरी चेंज करो तो लाइट ब्लू लाइट करो। ये देखो इसमें 2-3 कलर है लाइट। ये वाइट तो सफ़ेद होती है रोड देखने के लिए, उसके बाद में ऐसा। ये देखो ये गंगा ऑटो सर्विस पे लगने में लग जाती है। अच्छा पीछे से भी लाइट है, जिसको हजारा बोलते हैं, हजारिया। बहुत कलर होती है, केटीएम वाले अक्सर देते हैं।